हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं लेटर पी के बारे में। पी की साउंड कभी कभी प आती है, कभी फ और कई बार साइलेंट हो जाता है। तो आज हम जानेंगे कब फ की साउंड देनी है, कब पा की और कब इसने साइलेंट रहना है। जब भी पी के साथ एच आ जाए, ध्यान से सुनिए, जब भी पी के साथ एच आ जाए पी ने फ की साउंड देनी है। फॉर एग्जाम्पल PHONE फॉन, PHASC फेज। पी ने फ की साउंड दी क्योंकि इसके साथ एच आया था। अब साइलेंट कब होता है वो मैं आपको बताने वाली हूँ। जब भी पी के साथ एस लेटर आता है तो पी साइलेंट हो जाती है। फॉर एग्जाम्पल PSEUDO सूडो, PSCHOLOGY साइकोलॉजी। इसके अलावा जो भी लेटर्स आते हैं पी के साथ तब पी ने प साउंड ही देनी है। थैंक यू वेरी मच।